जैसे ही किसी आदमी का पैर इस चेनसॉ मशीन में आता है तो वो एकदम से रुक जाता है। लेकिन पेड़ों को गाजर मूली की तरह काटने वाली ये चेनसॉ आखिर यहाँ कैसे रुक गई? दरअसल ये कमाल इन पैंट्स का है, जिसे बनाने के लिए एरामिड फाइबर का इस्तेमाल किया गया है, जो स्टील से भी 10 गुना ज्यादा प्रोटेक्टिव होता है। इसीलिए जैसे ही ये चेनसॉ ब्लेड इस पैंट को काटती है तो इस प्रोटेक्टिव फाइबर के धागे ब्लेड में उलझकर उसे जाम कर देते हैं। लेकिन अब आप इसे नॉर्मल पैंट पहनकर ट्राई मत करने लग जाना, वरना जिंदगी भर के लिए अपने पैर से हाथ धो बैठोगे।